हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। ये है टाटा सफारी की अकॉम्प्लिस्ड प्लस वेरिएंट, सबसे टॉप वेरिएंट है ये आपकी एडास वाली। एक बार मैं इसका स्टीयरिंग फीडबैक दिखा देता हूँ कैसा है। चालू होने में ज़्यादा कुछ नहीं हिली कार, कोई दिक्कत नहीं। ब्रेक दबा के आपको इसको डाउन प्रेस करना है, एक आवाज़ आएगी, यहाँ से आपका साइन हट जाएगा, आपका पावर ब्रेक हट गया। गियर शिफ्टिंग बहुत स्मूथ है, नो डाउट। ये देखो भाई क्या लाइट हो गई स्टीयरिंग, बहुत लाइट हो गई स्टीयरिंग, कोई भी दिक्कत नहीं है, बहुत ज़बरदस्त भाई। ऐसा वाइब आएगा, पूरा एज टू एज आपको दिख रहा है बोनेट, विजिबिलिटी काफ़ी अच्छी कार की। ये हमारी एक और सफारी आ गई वाइट कलर की, ये देखो कारी कार है भाई, हर जगह कारी कार। रिवर्स लगाने में ऐसा, देन हम इसे पीछे कर सकते हैं इसको। देखो भाई कितना इजीली आप ऑपरेट कर सकते हो सफारी को। एक हाथ से भाई, इतना इजीली क्या बताऊं, लाइक नेवर बिफोर हेयर एंड सफारी। इसको मैं यहाँ पे ऐसे लगा देता हूँ अभी, क्योंकि उधर से भी गाड़ी जा रही थी, इधर से भी निकलेगी गाड़ी, तो मैं ऐसे लगा देता हूँ अभी। एंड एक बार मैं आपको आवाज़ सुना देता हूँ कांच बंद करके, इंटीरियर में कितनी आवाज़ आती है इंजन जब चालू रहता है तो। उसको म्यूट। ब्रेक लग गया है, पावर ब्रेक अप लाइट, ये देखो इतनी आवाज आती है। और नेक्स्ट वन रेड कलर में 2500 में इतनी। रिफाइनमेंट भी अच्छा है, अंदर पता नहीं चलता, बाहर से थोड़ा इंजन क्लैटरिंग आपको साउंड आएगा, लेकिन अंदर से बहुत कम भाई। एकदम बैठने में एकदम प्रीमियम फील हो रहा है भाई, मजा ही आ गया। कोई बायस रिव्यू नहीं था भाई, बहुत ही सेक्सी लगी है भाई ये कार मेरे को, बहुत ही सेक्सी। ये भी लेदर फिनिश है भाई, क्या बोलूं यार, बहुत लाइट हो गई स्टीयरिंग। सफारी